नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कुणाल और आप देख रहे हैं ब्लॉगर्स टेक लाइव। आज मैं बात करने वाला हूं द मोस्ट अवेटेड एंड द लेटेस्ट एडिशन फ़ोन OnePlus 6T मैकलैरन एडिशन के बारे में। और इसको हम दूसरा नाम भी कहा जा रहा है जो है सैल्यूट टू स्पीड, यानी कि इसको कंपैरिजन किया जा रहा है द मैकलैरन कंपनी के साथ, जिसको नाम दिया गया है मैकलैरन फॉर्मूला 1 रेसिंग कंपनी के साथ। ये काफ़ी फास्ट फ़ोन बताया जा रहा है, तो चलिए देखते हैं ऐसा क्या है इसके अंदर। दोस्तों, जैसे आप बॉक्स के ऊपर देख रहे हैं सैल्यूट टू स्पीड लिखा हुआ है, क्योंकि ये बेसिकली स्पीड के साथ काफ़ी रिलेट किया है इस फ़ोन के साथ। और ये मैकलैरन एडिशन है, तो ये F1 से भी काफ़ी इंस्पायर्ड है, यानी कि फॉर्मूला 1। आप जैसे देख रहे हैं OnePlus 6T मैकलैरन एडिशन के बारे में जो स्पीड से रिलेट कर रहे हैं, सारे कंटेंट्स यहाँ पे लिखे हैं। आप चलिए फ़ोन के देखते हैं। तो फ़ोन में देखिए ये काफ़ी लुक वाइज बैक साइड से ऐसा फ़ोन लग रहा है। पहले हम चलो बात करते हैं। तो देखा, ये पहले क्या बोलते हैं, मैं चार्जर की बात करूं तो चार्जर है रैप चार्जर 30, मतलब कि 30 वॉट चार्जर है। और ये कह रही है कि ये 50% बैटरी 20 मिनट में चार्ज करती है, यानी कि आपका पूरा फ़ोन विद इन 1 आवर के अंदर अंदर आपका कंप्लीट फ़ोन चार्ज कर देगी। और इसके अंदर ये देखिएगा पर्पल कलर का क्या बोलते हैं चार्जिंग डेटा केबल है साथ में। और इसके साथ एक और जो आ रहा है वो है ऑडियो जैक 3.5mm का ऑडियो जैक अडाप्टर है, जो काफ़ी ज़रूरी हो गया आपके साथ में है बैक पैनल, साथ में आ रहा है कार्बन फाइबर का बैक कवर, ये चार्जिंग पिन है। तो चलिए बात करते हैं आप फ़ोन की। तो फ़ोन देखिए कितना काफ़ी यूनिक फ़ोन लग रहा है, काफ़ी ब्लैक कलर में पूरा कलर है इसका जो बैक पैनल है वो कार्बन फाइबर का है। और साथ में देखिए नीचे मैकलैरन का जो ये लोगो लगा हुआ है, ये काफ़ी शाइनेबल यानी काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है लुक वाइज काफ़ी। अगर मैं बैक देखिए किस टाइप से ग्लॉसी कर रहा है। अगर हम बात करें साइड की, तो ये अगर मैं बात करूं उसके साइड कॉर्नर की, तो देखिए साइड में पावर बटन है और इसके ऊपर है सिम स्लॉट, यानी कि आपस में ड्यूल सिम का ऑप्शन दे रखा है इसके साथ। और इसमें आपने फ्रंट स्क्रीन की बात करूं तो ये फ्रंट स्क्रीन जो है ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 6 के लिए है, काफ़ी प्रोटेक्टिव ग्लास है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्लास है। अगर मैं कैमरे की बात करूँ तो उसका जो बैक कैमरा है, रेयर कैमरा, वो है 16 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा, 20 मेगापिक्सल सेकेंडरी कैमरा के साथ। और अगर मैं बात करता हूँ उसके फ्रंट कैमरा की, तो ये है 60 मेगापिक्सल के साथ। और इसमें देखिए वाटर ड्रॉप स्टाइल नॉच है जो काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन जरूर दबाइएगा। अगर आपको वीडियोस नहीं अच्छी लगती है तो डिसलाइक करिए, कमेंट्स जरूर डालिए, ताकि आने वाली अपकमिंग वीडियोस में मैं इंप्रूवमेंट लाऊं और आपको अच्छे इन्फॉर्मेशन तक पहुंचाऊं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।